हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल दीपा जोन। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि जब बच्चे को सर्दी हो जाए तो उसके लिए घरेलू उपचार क्या होना चाहिए। आई होप कि सभी पेरेंट्स ने कभी ना कभी ये सिचुएशन फेस की है कि उनके छोटे बच्चों को कोल्ड है, उससे बच्चा भी परेशान और पेरेंट्स भी परेशान होते हैं। तो आज इस वीडियो में मैं बताऊंगी सर्दी जुकाम का घरेलू उपचार। आगे बढ़ने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल। आइए शुरू करते हैं। इस तेल को बनाने के लिए हमें जो चीज़ों की आवश्यकता है वो है कटा हुआ लहसुन, 1 चम्मच अजवाइन और सरसों का तेल। यहाँ हम सरसों का तेल इसलिए यूज़ कर रहे हैं क्योंकि सरसों का तेल गर्म होता है। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले गैस स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मैंने कढ़ाई रख दी है। अब सबसे पहले हम इसमें सरसों का तेल डालेंगे। अब इसको बॉईल होने दें। अब आप इसमें देख रहे होंगे थोड़े थोड़े से बबल्स आना शुरू हो गए हैं। तब तक गरम करें। देखिए गरम हो रहा है हमारा तेल। अब हम इसमें अजवाइन डालेंगे सबसे पहले और उसके बाद कटा हुआ लहसुन, इसको भी ऐड कर देंगे। अब इन दोनों को तब तक गरम करना है जब तक हल्का ब्राउन कलर ना हो जाए। याद रखिए फ्रेंड्स, इसे ज़्यादा काला नहीं करना है हमें, बस गोल्डन ब्राउन होने तक गरम करना है। इसको हिलाते रहें बीच बीच में। आप देखेंगे अभी इसका कलर वाइट ही है, अभी ये गोल्डन ब्राउन नहीं हुआ है। तो हम इसे और बॉईल होने देंगे। आप देखिए अब इसमें ये थोड़ा ब्राउन हो गया है, गोल्डन ब्राउन हो गया है। तो अब हम इसे गैस बंद कर देंगे और तेल को अब ठंडा होने दें। अब तेल ठंडा हो गया है। इस तेल को अब स्ट्रेनर की हेल्प से हम छान लेंगे। और यहाँ हमारा तेल तैयार हो गया है। ध्यान दें फ्रेंड्स, इसे रात को सोने से पहले थोड़ा सा गर्म करके बच्चे के हाथ, पाँव, छाती और कमर पे लगाएं। इससे बच्चे को सर्दी जुकाम में राहत मिलेगी। थैंक्स फॉर वॉचिंग माय वीडियो। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें।